अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है नईम अशरफ और आप देख रहे हैं नईम टेक यूट्यूब चैनल। जी तो नाज़रीन, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन की मदद से आप अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं, जैसा कि आप सुन रहे हैं। Hello Naeem, your phone is ringing. Please answer the phone. Hello Naeem, your phone is ringing. Please answer the phone. Hello Naeem, your phone is ringing. Please answer. जी तो इस तरह की रिंगटोन्स अपने नाम की बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, तो चलें करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको जाना होगा वीडियो के टाइटल में, और वीडियो के टाइटल के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसको फेसबुक, इंस्टाग्राम या किसी भी सोशल मीडिया वेबसाइट पर आप इसको शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ बने बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप लोगों को मिलती रहे बर वक्त। तो ये होता है वीडियो का टाइटल। इस टाइटल के ऊपर आप क्लिक करके तो नीचे यहाँ पर आपको ऐप लिंक मिल जाएगा। इस लिंक की मदद से आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने पहले से डाउनलोड की हुई है, तो चले मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे वर्क करेगी और कैसे हम अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। आप जैसे ही इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो इस किस्म का फीचर आएगा। तो यहाँ पर और भी बहुत सी रिंगटोन मौजूद हैं, ठीक है। तो यहाँ से भी आप रिंगटोन चेक कर सकते हैं, चेक करके अपने मोबाइल में सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको इस्लामिक चाहिए, 3D नोटिफिकेशन या किसी भी किस्म की रिंगटोन चाहिए, आपको यहाँ से मिल जाएगी। फ़नी रिंगटोन भी मिल जाएंगी, ठीक है। तो अगर आप अपने नाम की बनाना चाहते हैं तो यहाँ से आप ज़ुबान सेलेक्ट करेंगे, आप अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे, इंग्लिश सेलेक्ट कर लें और उसके बाद माई रिंगटोन के ऊपर आप क्लिक करें। माई रिंगटोन के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये ऐसा फीचर आपके पास शो हो जाएगा। जी तो नाज़रीन, जैसे ही हम इसको ओपन करेंगे तो ये मैंने पहले अपने नाम की एक ट्यून बनाई थी, मैं इसको कर देता हूँ डिलीट। डॉक्टर, एक्सक्यूज़ मी, ऑफिसर, ठीक है। ये नीचे और भी कई किस्म के नाम आ रहे हैं, तो जो आपको अच्छा लगे आप वो लगा सकते हैं। तो मैं अभी लगाता हूँ मिस्टर। तो यहाँ पर हम नीचे अपना लिखेंगे नाम, तो मैं यहाँ पर अपना नाम लिखता हूँ। तो आप भी यहाँ पर अपना नाम लिखकर यहाँ पर नीचे ये हमको बता रहा है कि ट्यून को कैसे सेलेक्ट करना है कि वो आपके नाम के अलावा और क्या बोले। तो ये लिख रहा है, पहला तो खाली सिर्फ अपना आपका नाम लेगा, तो नीचे ये लिख रहा है इज़ कॉलिंग, ठीक है। यानी कि ये जैसे कि मैंने लगाया मिस्टर, आगे अपना नाम लिखा है नईम अशरफ, तो ये बोलेगा मिस्टर नईम अशरफ इज़ कॉलिंग। तो नीचे लिखेगा प्लीज़ आंसर द फ़ोन, ठीक है। तो यहाँ पर यूर फ़ोन इज़ रिंगिंग, ठीक है। तो नीचे और भी कई नाम लिखे आ रहे हैं। प्लीज़ रिसीव यूर कॉल, तो ये प्लीज़ पिकअप द फ़ोन, ठीक है। तो हम लगाते हैं प्लीज़ पिकअप द फ़ोन, और ये नीचे लिख रहा है एक बार, यानी कि ये ट्यून एक बार बोल के चुप हो जाए या 2 बार या 3 बार। तो हम इसको 3 बार पे सेलेक्ट कर लेते हैं। तो नीचे आ जाता है इसका वॉल्यूम, आप जितना इसका वॉल्यूम रखना चाहें रख सकते हैं। तो नीचे आ जाता है वॉइस, वॉइस यानी कि इसमें आपको फ़ीमेल की वॉइस चाहिए या मेल की। तो यहाँ पर हमने ये जो जितनी सेटिंग कर ली है इसको अब हम चला के चेक करते हैं। ये आप देख रहे हैं,
इसका वॉल्यूम भी बढ़ा सकते हैं और यहाँ पर आवाज़ मेल की भी कर सकते हैं, यानी मर्द की आवाज़। Mr. Name Usher, please pick up the phone. Mr. Name Usher, please pick up the phone. तो आप इसको फीमेल पे भी रख सकते हैं, यानी कि औरत की आवाज़। ये ऐसे सादा अच्छा नहीं लगेगा, तो ये नीचे आ जाता है म्यूज़िक। तो आप इसके साथ अपना म्यूज़िक भी लगा सकते हैं। तो ये हमने म्यूज़िक सेलेक्ट किया, अभी हम चला के देखते हैं इसको। ये अच्छा ना लगे ये लगा लेते हैं, जो आपको ऐसे म्यूज़िक चेक करते जाओ, जो आपको अच्छा लगे वो लगा लो। Mr. Name Usher, please pick up the phone. Mr. Name Usher, please pick up the phone. यहाँ पर बहुत से जो आपको म्यूज़िक मिल जाएंगे, तो आपको जो अच्छा लगे आप ऐसे चेक करके लगा लें। Mr. Name Usher, please pick up the phone. Mr. Name Usher, please pick up the phone. तो यहाँ से हम इसको सेव करेंगे, ठीक है। तो ये जैसे हम सेव करेंगे तो ये फ़ाइल नेम मांगेगा, तो यहाँ पर आप फाइल नेम देकर इसको ओके कर दें। जी तो नाज़रीन, ये हमारे पास सेव हो चुका है, तो इसको हम प्ले करके देखते हैं। Mr. Name Usher, please pick up the phone. Mr. Name Usher, please pick up the phone. ये ऐसे चलेगा। नीचे ये आपको यहाँ पर डायरेक्ट भी आप अपने मोबाइल की रिंगटोन पर इसको लगा सकते हैं, और यहाँ से आप इसको शेयर भी कर सकते हैं। जिसको आप चाहें उसको आप शेयर कर सकते हैं, व्हाट्सएप, ईमो, फेसबुक, किसी भी जगह पर। अगर आप मोबाइल की रिंगटोन पर लगाना चाहते हैं तो ये यहाँ से रिंगटोन सेलेक्ट हो जाएगी। तो ये एप्लीकेशन आप लोगों को कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो इसको वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।